अच्छा तो माशाल्लाह मेरे पर भी जितने भी शौकीन दोस्त मक्खी चीनी और राजनपुरी बकरियों का शौक करते ना, उनके लिए मैं सिर्फ शौकिया वीडियो बना रहा हूँ। 6 बकरियां हैं माशाल्लाह और इनके साथ 12 बच्ची हैं। 18 की लाट है और आज 50 बकरियों की लाट में से सिर्फ मैंने 6 बकरियां निकाली हैं। 4 मक्खी चीनी के अंदर और 2 गुलाबी के अंदर बकरियां। और जिस भाई को ये पूरा का पूरा लाट चाहिए, 6 बकरियां 12 बच्चे, फन कीमत आपको पूरी लाट देंगे 4,65,000 रुपए के अंदर। पूरे फार्म का माल है इंशाल्लाह। 2026 पे सिर्फ 4,65,000 रुपए के आज के सिर्फ 2 बच्चे सेल होंगे। बाकी वीडियो पसंद है लाइक शेयर जरूर करना है। बाकी राब्ता नंबर आपको मेरे पर अभी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। खलील गोट फार्म, लोकेशन डेरा गाजी खान। लाइक कमेंट शेयर में मेरे पर अभी आपने कंजूसी नहीं करनी। फार्म का बना एक माशाल्लाह आपको रेवड़ और सेट दे दिया। ठीक है, ये बच्चे बकरियां आप चेक कर ले माशाल्लाह से। ये देखें आज पूरा फार्म का माल।